हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आप भी टाइपिंग सीखना चाहते हो तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। टाइपिंग सीखने के लिए आपके पास होना चाहिए सबसे पहले बेसिक सॉफ्टवेयर टाइपिंग मास्टर 10। जी हाँ, टाइपिंग मास्टर 10 से आप बहुत ही अच्छी टाइपिंग सीख सकते हैं। तो सॉफ्टवेयर ओपन कर लेते हैं। आपको ये यूज़ कैसे करना है ये आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ये जो सारे कोर्सेज़ हैं, इसमें 6 कोर्सेज़ हैं, आपको सारे कंप्लीट करने हैं स्टेप बाय स्टेप। आप सारे कोर्सेज़ कंप्लीट करोगे तभी आपकी फिंगर जो हैं टाइपिंग के ऊपर बन सकती हैं। अगर आपने कोर्स कंप्लीट नहीं किया तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसा नहीं है कि आपको टाइपिंग नहीं आएगी, पर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो कोर्स तो आपको कंप्लीट करने ही होंगे। उसके बाद आपको टाइपिंग टेस्ट करने हैं कोर्स कंप्लीट होने के बाद। तो हम 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट करते हैं और इसमें गाइस मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या क्या गलतियां नहीं करनी हैं कभी भी। गाइस आप जैसे ही टाइपिंग टेस्ट शुरू करते हो ना, आप ये ध्यान रखना कि आपको बैक स्पेस के ऊपर कभी भी क्लिक नहीं करना है। बैक स्पेस के ऊपर क्लिक करोगे तो टाइम की बर्बादी, एक्यूरेसी की बर्बादी, स्पीड की बर्बादी। बैक स्पेस तो यूज़ ही नहीं करना है। और आपके नॉलेज के लिए एक बात और बता दूं, जो हमीरपुर में टाइपिंग टेस्ट होता है वहाँ पर आप बैक स्पेस यूज़ कर सकते हो। दूसरी सबसे बड़ी बात, आपको टाइपिंग करते समय आपकी एक्यूरेसी के ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। अगर आपकी एक्यूरेसी होगी तभी आप टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर सकते हैं, नहीं तो आप टाइपिंग टेस्ट कभी क्लियर नहीं कर सकते। एक्यूरेसी तो आपकी सबसे पहले चाहिए। अगर आपकी एक्यूरेसी होगी तो टाइपिंग स्पीड आपकी खुद बन जाएगी। दोस्तों, हमारी सबसे बड़ी गलती पता क्या होती है? हम सोचते हैं कि हमें टाइपिंग जल्दी जल्दी सीखनी है, मतलब 1 मंथ में, 2 मंथ में, 3 मंथ में। और यही हमारी सबसे बड़ी गलती होती है। हम इतनी जल्दी टाइपिंग सीखने के चक्कर में अपनी एक्यूरेसी की तरफ ज़रा भी ध्यान नहीं देते, और उसमें क्या होता है कि हमारी एक्यूरेसी बिल्कुल गलत हो जाती है। अगर हमारी एक्यूरेसी ही गलत हो गई तो हमारी टाइपिंग का कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि सबसे पहले आप एक्यूरेसी बनाओ। एक्यूरेसी बनेगी तो स्पीड आपकी खुद ब खुद बन जाएगी। गाइस, मार्केट में एक बुक मिलती है जिसमें करीबन करीबन 150 चैप्टर होते हैं। आप वो बुक लीजिए और वर्ड पैड के ऊपर टाइप कीजिए। साथ में आप टाइपिंग मास्टर के ऊपर भी कंटिन्यू रहिए, आपकी टाइपिंग बन जाएगी। और धैर्य रखिए। तो टाइपिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। देख लेते हैं कितनी स्पीड आ रही है। तो यहाँ पर ग्रोस स्पीड आ रही है 46 वर्ड पर मिनट और एक्यूरेसी आ रही है 96% और नेट स्पीड है 44 वर्ड पर मिनट। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको सिर्फ एक्यूरेसी के ऊपर ध्यान देना है। अगर एक्यूरेसी होगी तभी आपकी टाइपिंग क्लियर होगी। और जो हिंदी की टाइपिंग करना चाहते हैं उनके लिए भी एक बेस्ट सॉफ्टवेयर है मेरी नज़र में। हिंदी के लिए भी आप सॉफ्टवेयर देख सकते हैं जो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैं इसे कभी कभी यूज़ भी कर लेता हूँ। तो ये सॉफ्टवेयर आप देख सकते हैं, और इसमें हिंदी के लिए आपको बुक लेनी पड़ती है मार्केट से। गाइज़, आप जब भी हिंदी टाइपिंग करें ना, आप न्यूज़पेपर से करिएगा। बिकॉज़ टाइपिंग में ना ऐसे ऐसे पैराग्राफ्स होते हैं, उससे आपको सीखने को बहुत कुछ मिलता है। और ये इंग्लिश का अभी हाल ही में मैंने एग्ज़ाम दिया था, तो वहाँ पर पैराग्राफ आया था। इसमें कितने 190 स्ट्रोक्स थे और हमें 1500 करने थे। इसमें सिर्फ 15 वर्ड्स जो है ना आपकी गलती के लिए माफ़ होते हैं। फाइनल में आपको एक पैराग्राफ दे देते हैं, वो प्रिंट करके जो आपने टाइप किया होता है, आप घर में आकर आराम से इसे मिला सकते हैं। अगर आपको टाइपिंग से रिलेटेड कोई भी इशू आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए। मैं आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।